अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ब्यूटीफुल बजीज़ में आपको वेलकम करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपके पर्दे भी ठीक ठाक होंगे। तो आज हम आए हुए लालुखेत बर मार्केट। तो मार्केट में देखते हैं कि आज मार्केट लगी हुई है कि नहीं लगी हुई, और देखते हैं कि लोगों के पास आज क्या क्या माल है। तो आइए चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा ज़रा दूसरा वाला मामला है, समझा लें में वीडियो वगैरह मना होती है। अस्सलाम वालेकुम तौकीर भाई। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा तौकीर भाई, आपके पास आज कौन कौन से जो है ना बर्ड्स रखे हैं? मेरे पास हैं डबल क्रेस्टेड रेड आई, सिंगल क्रेस्टेड, एग्जीबिशन, किंग और क्रेस्टेड और रेड आई का नर है। अच्छा, इनकी ये किंग का मुझे प्राइस बता देना। किंग के प्राइस आपको पड़ेंगे 2000 रुपये। सही, और इसमें कोई कमी पेशी? कमी पेशी हो जाएगी। अच्छा, ये वाला कौन सा है? ये अंडर साइज़ है, ब्लू वाला। अच्छा, अपना फ़ोन नंबर तो शेयर करें। मेरा फ़ोन नंबर है 0310 2321 487। थैंक यू। अच्छा, अभी एक हमारे पास भाई जो है ये थोड़ा सा माल लेके आए हुए हैं, कोई बेंगलोर का, पता नहीं क्या नाम है इसका। तो आइए इनसे पूछते। अच्छा भाई, ये कौन कौन से पढ़ते हैं? इसमें जो है मेरे पास कॉमन फिंचेस होंगी क्रस्टेड के अंदर, और टू भी पड़ा हुआ हैगा। इसके अलावा मेरे पास बेंगलाइज होंगी। उसके अलावा मेरे पास कनेरी के अंदर फ्रिल कनेरी हैगी और कॉमन कनेरी हैगी। इनकी प्राइस क्या है? ये कॉमन फिंचेस में जो है वो 450 में दे रहा हूँ क्रस्टेड में, और जो टू भी हैगी मुझे 800 रुपये में दे रहा हूँ पेयर। अभी मेरे पास सिंगल है, घर पे बाकी पड़े हैं। उसके अलावा बेंगलाइज में जो है वो 2200 रुपये में दे रहा हूँ पेयर। फ्रिल कनेरी जो है मैं पेयर हैगा, ब्रीडर पेयर 7000 रुपये में दे रहा हूँ। और ये जो कॉमन कनेरी का मेल हैगा, ये मैं फाइनल 5000 का दे रहा हूँ। अच्छा, अपना फ़ोन नंबर तो बताएं। 0345 3821 054। अफनान। थैंक यू। हमारे पास एक अंकल खड़े हुए हैं, अभी इनसे पूछते हैं। ये इनके पास 5 डब्बे हैं। तो अंकल, इसका प्राइस बताइए कितने के? ये 13000 रुपये का पेयर है। अच्छा, ये अभी पट्टी हैं या बड़े हैं? ये फुल है। फुल हैं जी। और ये डायमंड वाइट टेल है ये। अच्छा, ये वाइट है। हाँ, ये 2000 का पेयर है। 2000 का पेयर है। जी। सही। अपना फ़ोन नंबर तो शेयर करें। 0333 350 8226। सही। आपका नाम? आसिम। थैंक यू। अच्छा, अब्दुल्ला भाई के पास ये बजरी के कुछ पट्टे रखे हुए हैं। तो आइए इनसे मालूमात करते हैं कि क्या क्या रेट है। थोड़ा सा इनका रेट बता दीजिए। रेट बजरी का यानी 300 रुपये चल रहा है पट्टे का, जाल वाला लेते हैं, और 400 रुपये बड़े लेते हैं। और आम जब बाज़ार में हम थे तो मुख्तलिफ 500 का भी बेचते हैं, 600 का भी बेचते हैं, कोई 700 का बाज़ार में मुख्तलिफ चल रहा है। अच्छा, अभी आपके पास ये बड़े साइज़ के या पट्टे हैं? ये मिक्स है, कोई पट्टे है, हाँ कोई फुल है। फुल ये जैसे कुछ जो पहले शुरू में बैठे हुए हैं ये फुल है, और पीछे जो उधर है वो पट्टे है। अच्छा, अपना फ़ोन नंबर बताइए। हाँ, फ़ोन नंबर। अस्सलाम वालेकुम। हमारे पास इमरान भाई खड़े में, इनके पास कॉकटेल है। तो आइए इनसे रेट मालूम करते हैं। हाँ इमरान भाई, कॉकटेल असल में अच्छा, तो ये इमरान भाई से रेट पूछते हैं कॉकटेल, क्रीम कॉकटेल का। ये अंकल 3800 रुपये की है। 3800। अच्छा, और ये वाले का, ये जो कौन से ये फाइट वाले, इसका रेट बता दें। ये चारकोल की मादा है, ग्रे पाइट का नर है। रेट बताएं। 3000 रुपये। और ये क्रीम वाले 3200। इसमें कोई कमी पेशी? ये वाला है, मतलब ये फाइनल 2500 रुपये का दे देंगे। ये भी 2800 रुपये का है, ये फाइनल 3200 रुपये। तो व्यूअर्स, आज हम गए थे लालुखेत मार्केट, उनका पूरा हमने विज़िट किया। लेकिन मार्केट में तो आज बिल्कुल सन्नाटा पड़ा हुआ था। मतलब ना कोई ख़रीदार आए हुए, जाल वाले तो बिल्कुल ही नहीं थे। जो जिनके पास माल थे, बजरी वगैरह, एक का दुका लोग जो ना खड़े हुए थे, उनसे हमने वीडियो बनाई है। लेकिन लालुखेत मार्केट बिल्कुल ज़्यादा एकदम डाउन हो गई है, क्योंकि लोग डरे हुए, जाते भी नहीं है वहाँ पे, ना कोई लोग वहाँ पे जो है ना माल सेल करते हैं। तो हम कोशिश करेंगे इंशाल्लाह कि आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी वीडियो बना के दें। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और इंशाल्लाह मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।